हेलो फ्रेंड्स, जय जगन्नाथ। आज मैं सकाल सकाल मंदिर फेरला बेलू पुचु ता बाबा पाखे शोला उठी पड़ी। मंदिर आनी तुलसी पत्र थंडा होती तेणु अदा तुलसी पत्र छेची देदी। सकाल सकाल खाइबा किसी करनी तेणु से छतुआ पीब फोन टे न देखिले हेनी तार खाइला बेले। तापर मुझे किचन को जेहेतु निद भांगी नाला पछ छाड़ा तेणु स्लाप उपर बसीगला। मुझे गोटे कागज कलम धरदेली से बस गारेला। ता भर मुझे भात डाली बसईदेली लगी पड़ी फ्रिज रु परिबा खोजबार। फ्रिज रु मिलगला मत यही सब परिबा पत्र कटाकटी करने भितर गेली उठीगला। पुचु को भी मु गाधे देती। उपमा बनई टिफिन नापाई गेली की खुआदेली। पुचु ये बस टी देखिकी हाथे हाथे खायापी चेष्टा करुच्ची। खरा बेले खाइबार आज भात डाली झुडंग आलू भजा कलरा भजा धनिया पत्र चटणी और सबू शाग मिक्स होई भजा रोषे सरी जाइए।